Hyundai Genesis. चाबी लेकर फुल एक्सीलेटर। लो स्कैनर लेके आओ। स्कैनर only two. Full accelerator. Check engine light is on and see where is the problem. जेनेसिस है Hyundai। फुल रेस प्रेस करेंगे तो 2000 RPM आता है। ये फुल प्रेस है और RPM ओनली 2000 है। चेक इंजन का लाइट ऑन है। अभी देखते हैं क्या मसला है इसमें। इंटेलिजेंट में चेक करते हैं। जेनेसिस GENESIS इसमें विंड स्कैन में पकड़ लेते हैं। Hyundai कोरिया Hyundai बाई लॉन्च। क्या हो गया? Hyundai कोरिया 2015 ये हिस्ट्री है। विन सीरियल इनकरेक्ट, तो ऑटो से नहीं होएगा। लोकल डायग्नोस से चेक करेंगे। Genesis जनरल US ओके 3.8 जो भी है। स्पेशल फंक्शन कंट्रोल यूनिट ECM भी। रीड फॉल्ट कोड क्या आता है इसमें? बहुत सारे आ रहे हैं। कैटलिस्ट सिस्टम इफेक्ट बैंक 1 है, सिस्टम बैंक 2, रिम होम मोड फोर्स्ड, थ्रोटल एक्चुएटर जो मेन कोड है ये बाकी तो सब बकवास है। वो आ रहा है ना रेंज परफॉर्मेंस। तो अभी इसको चेक करेंगे इसमें क्या मसला है। 2015 Hyundai Genesis 3.8 लीटर। throttle actuator control range performance। अब इसको डिलीट करते हैं। देखते हैं कि कोड तो डिलीट हो गया है। ठीक, इंजन लाइट भी चले गए।
लेकिन रेस वही है। कोड को डिलीट किया लेकिन फिर भी आ नहीं रहा है, इसको देखते हैं। तो ये लाइव डाटा है, ये एक्सेलेरेटर पेडल सेंसर 1 है 0.4 और सेंसर 2 का 0.37 है। तो एक्सेलेरेटर पेडल का तो सही है, हमारे पास कोड थ्रोटल वोल्टेज, तो थ्रोटल का चेक करते हैं। अभी सेंसर 1 की वोल्टेज 0.81 है, सेंसर 2 वोल्टेज 4.18 है। यहाँ के ऊपर मसला है, तो अभी देखते हैं कि क्या मसला है। तो जो है ये कब खोलो, एक और को खोल लो, मैं देखता हूँ इसका वोल्टेज देखता आ रहा है 4.18 और एक आते हैं 0.18। तो ये बहुत बड़ा गैप है इसमें, वीडियो भी सही नहीं आ रहा है। तुम खोलो इसको, इसका थ्रोटल कहाँ पे है, वहाँ पे लगा है यार जेनेसिस भी। तो अभी हम इसको खोलते हैं, थ्रोटल को देखते हैं कि इसके अंदर क्या मसला है, कोई वायर का मसला है, क्या मसला है। गाड़ी को ऑफ कर दो, एसी को ऑफ करो पहले। स्विच ऑन करो, हिलाओ इस साइड में, तो थ्रोटल ये भी देखते हैं, वही है 0.881 4.1 है। कवर को खोलो, इसको खोलो, ये एयर पाइप खोलो, बस रहेगा, इसको निकालेंगे तो यहाँ से मालूम पड़ेगा इसका थ्रोटल में मसला है, ECM में मसला है, किस चीज़ में मसला है, क्यों 4.18 जो है बहुत ज़्यादा है, ओपन वायर है। और वो दूसरा जो है वो 0.81 है, वो सही है। इसमें 2 सेंसर आते हैं, टीवी सेंसर में 2 सेंसर आते हैं, पेडल पोजीशन सेंसर में भी 2 सेंसर आते हैं। तो एक सेंसर दूसरे सेंसर से ज़्यादा मुखालिफ होगा तो कंप्यूटर इसको ऑफ कर देता है, थ्रोटल के इलेक्ट्रिक को ऑफ कर देता है। तो थ्रोटल एक्चुएटर है, इस कोड का जो मतलब है बस निकालो, बस इधर से निकालो, कहाँ से भी खींचो, ग्रिप निकालने में आसानी होना चाहिए। और बैंक और थ्रोटल का ग्रिप है, उसको निकालते, इधर हम वोल्टेज चेक करेंगे। थ्रोटल का ग्रिप निकालो, ये वाला ग्रिप निकालो, थ्रोटल का नीचे ये थ्रोटल का ग्रिप है, ये इसको हिलाओ पहले, नहीं फर्क पड़ा तो इसको निकाल लो, ग्रिप को निकाल दो, आराम से, स्लो गाड़ी गर्म है, जगह नहीं है। ये जेनेसिस से मर्सिडीज से भी ख़तरनाक है। तो अभी जब आप निकाल लिया तो कितना आया, एक का 0 वोल्ट आया, एक का 4.98 वोल्ट आया। तो अभी इसके बारे में देखेंगे कि ये क्या मसला है। या 0 वोल्ट है, 5 वोल्ट है। तो पोजीशन अभी वापस डालो, देखो वायर को वापस करो, तो फिर 4.18 0.18। तो या तो इसका मसा, इसको ये प्लेट को थोड़ा हाथ से उठाओ, इसको नहीं, प्लेट अंदर है, अंदर दरवाज़ा है ना मामूली सा,
थोड़ा सा उठाओ, बस छोड़ो। तो इसमें क्या मसला है, अब इसको देखते हैं, फाइंड आउट करते हैं, फिर आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। अभी तो फ़िलहाल मैं ख़ुद इसके डबल माइंडेड में हूँ, क्योंकि ये हर गाड़ी का अलग अलग सिस्टम होता है। निसान का अलग है, टोयोटा अलग, सब अलग अलग है। तो दोस्तों थ्रोटल आखिरकार गाड़ी से बाहर निकाल दिया है। तो ये थ्रोटल मोटर है इसका, हांडई जेनेसिस। इसका पिन नंबर 6 और 5 जो है ये मोटर की वायरिंग है, और ये 4 वायर पिन जो अलग है ये TPS थ्रोटल पोजीशन सेंसर के वायरिंग है। तो ये दो कनेक्टर के बीच में कोई कंटिन्यूटी नहीं है। इसका मतलब है कि इसका अंदर जब मोटर जल गया है या इस मोटर के अंदर कोई प्रॉब्लम हो गया है, तो आखिरकार हमने फॉल्ट पकड़ लिया, इसके अंदर प्रॉब्लम है थ्रोटल मोटर के अंदर। और इसका डाटा जो आ रहा था बिल्कुल एग्जैक्ट सही आ रहा था, तो इसके अंदर प्रॉब्लम था। तो अभी हम चेक करेंगे मल्टीमीटर से। तो अभी हम देखेंगे कंटिन्यूटी, आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। ये मल्टीमीटर है, तो ये दो मोटर के वायर है, इसमें लगा के कोई कंटिन्यूटी नहीं है, जैसा ओपन सर्किट है बिल्कुल कंटिन्यूटी नहीं है। तो इसका मोटर में कोई प्रॉब्लम है। अभी हम नया मंगवाएंगे, ऑर्डर करेंगे, और इंशाल्लाह गाड़ी बिल्कुल रेडी हो जाएगा।